एबे आंचलिक पाणीपाग विज्ञान केन्द्र पक्षर एक बड़ खबर सामना को आसी। सूचना अनुसार आज बढ़िबो वर्षा 30 तारिख में लघुचाप एने केउं जिला को केते प्रतिशत वर्षा हेबो केउं जिले में यार प्रभाव अधिकरू अधिक मात्रा रहिबो ता नै संपूर्ण अपडेट जानिबा किंतु ता पूर्वरु वीडियो गुटे लाइक करंतु सांगसाथी मानक सहित अधिकरू अधिक मात्रा शेयर करंतु। जदि आम चैनल रे प्रथम थर पई वीडियो देखुतांती ताले एबे ही सब्सक्राइब करी बेल आइकन को ऑन करी रखंतु जहा द्वारा जेबे भी जेकोसी पाणीपागर लेटेस्ट अपडेट आपण माने सर्वप्रथमे आम चैनल रे पाई परिबे। ताहेले लेट न करी चलंतु खबर उपर नजर पकाइबा। राज्य रे पुणी फेरिबो वर्षा आजिठु पुणी भिजिबो सारा ओडिशा उपांतरु उपकूल जाए लागी रहिबो वर्षा। आसंता काली पूर्व केंद्रीय बंगोपसागर रे सृष्टि हेबो घूर्णिबलय परवर्ती 24 घंटा मध्य लघुचापर रूप नेब परे पश्चिम उत्तर पश्चिम दिगरे गति करिबो लघुचाप। विशेषकर दक्षिण अभ्यंतरीण ओडिशा रे घड़घड़ी बिजुली सह वर्षा हेबो एने मालकानगिरी कोरापुट रायगड़ा गजपति कंधमाल झारसुगुड़ा सुंदरगढ़ केन्दुझर मयूरभंज एवं बालेश्वर जिला को सतर्कता जारी करा जायछि। एहा परे कालीठू बढ़िबो वर्षार परिमाण। प्रबल वर्षा नहीं मयूरभंज बालेश्वर मालकानगिरी नवरंगपुर एवं कोरापुट जिला को येलो वार्निंग जारी करा जायथिबा बेले वज्रपात सह 17 जिला को सतर्कता जारी करा जायछि। सेहीपरि 30 तारिख में उत्तर उपकूल ओडिशार पुरी खोर्धा नयागढ़ कटक जगतसिंहपुर केन्द्रापड़ा बालेश्वर भद्रक समेत दक्षिण अभ्यंतरीण ओडिशार सबु जिले में बिजुली घड़घड़ी सह वर्षा हेबो एने 11 जिले में प्रबल वर्षा नहीं सतर्कता जारी करा जायछि। भारतीय पाणीपाग विभाग आकलन अनुसार 3 तारिख पर्यंत राज्यर विभिन्न अंचल में लगी रहिबो वर्षा। किछि स्थान रे 70 रु 200 मिमी जाए वर्षा संभावना रही। तेबे आपण माने वर्तमान भिडियोटी को केउं जिल्लारु देखुचंती एवं आपणक अंचल रे पाग किपरि अछि ताहा कमेंट रे लिखंतु। जय जगन्नाथ।